आपका होम रो का प्रैक्टिस हो रहा है और होम रो के प्रैक्टिस में 2 मिनट का है और सब लोगों को अच्छे तरीके से मालूम है कि होम रो में कहाँ पे कौन से वर्ड है। क्लियर ना? तो 2 मिनट में हमें ये देखना है कि सबसे बेटर टाइपिंग स्पीड किसका जाता है और एक्यूरेसी 100% किसका होता है। तो अब स्टार्ट करते हैं। नाउ 1 2 3। सबका बढ़िया बढ़िया जा रहा है एकदम। डिस्टर्ब नहीं करो उनको। तीन लाइन, तीन लाइन, 2 लाइन, 3 लाइन, 5 लाइन, 4 लाइन, 7 लाइन, 5 लाइन, 4 लाइन, 4 लाइन, 5 लाइन, दूसरा लाइन, 3 लाइन, 7 लाइन, 5 लाइन, 8 लाइन। अब यहाँ पे देखना है कि किसका बेटर जाता है। तो आज का विनर कौन होता है इस विद्या मंदिर कंप्यूटर इंस्टीट्यूट में। सबका एक लेवल का टाइपिंग 2 मिनट का है। 2 मिनट के टाइपिंग में हम लोग देखते हैं कि सबसे बेटर टाइपिंग किसका जाता है। कोई भी क्लोज नहीं करेगा, बंद नहीं करेगा, सबका रिजल्ट देखना है इसमें। और जिसने बंद किया तो उसका मैं नाम पूछकर उसका फेस इसी में ला दूंगा। बस छोड़ देना है, छोड़ देना। वैसे सबका आ गया ना? बिल्कुल छोड़ देना है। मैं जैसे बोलूँगा एंटर दबाने के लिए या फिर ओके दबाने के लिए ओके दबाइए। यहाँ पे देखते हैं इनका 66 का जो है कि एक्यूरेसी यानी 66% सही की है और 30 का स्पीड 20 का स्पीड गया नेट स्पीड। एंटर कीजिए, देखें आपका। कट मत करिएगा, ठीक है? क्या नाम है? हाँ, आपका कितना गया है यहाँ पे दिख रहा है, एकदम साफ साफ दिख रहा है कि कितना गया है। 67 का एक्यूरेसी गया है और जो है कि 35 का WPS। और आपका कितना गया है? क्या नाम है? प्रियंका साई। प्रियंका साई 77 का। आप इन दोनों लोग से तो थोड़ा बहुत ठीक हो लेकिन स्पीड कम है। यहाँ पे 38 है, 90% एक्यूरेसी यानी 38 WPM है आपका, ठीक है? और आपका है 70 का स्पीड यानी आपका समझिए कि आपका सबसे पुअर है, आपका भी। और यहाँ पे सबसे पुअर इनका है 33% एक्यूरेसी है यानी इसका मतलब कि ये सबसे पहले फेल आ रही है। यहाँ पे 85% एक्यूरेसी है, 46% दैट इज नॉट गुड। या ये मार ये देखिए, ये निशु है 100% एक्यूरेसी। बहुत अच्छा रिजल्ट इनका गया है, गुड एक्सीलेंट गया है, गुड गया है। और यहाँ पे इनका देखते हैं 70% एक्यूरेसी। गलत लिखना सबसे बड़ी है, सबसे बड़ी आपका प्रॉब्लम है गलत लिखना। यहाँ पे दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आपका 92% एक्यूरेसी और 25 WPS यानी WPS वर्ड पर मिनट आपने 25 वर्ड लिखा है और आपने 14 वर्ड पर मिनट लिखा है, ठीक है? 31% एक्यूरेसी यानी सबसे पुअर यानी पुअर सबसे गया है। यहाँ पे देखा जाए 28% एक्यूरेसी और 53 का स्पीड 14 यानी आपने पर वर्ड मिनट 14 लिखा है। सॉरी, कितना लिखा है? पर वर्ड मिनट आपने 53 लिखा है, 53। यहाँ पे इनका देखते हैं 44 पर वर्ड मिनट है लेकिन एक्यूरेसी गलत है, मायने नहीं रखेगा आपका। यहाँ पे 74 का स्पीड है, सॉरी 74% जो है कि एक्यूरेसी है। 47 W पर मिनट यानी वर्ड पर मिनट आपने टाइप किया है और आपने W यानी वर्ड पर मिनट आपने 38 आएगा, आएगा वही से आएगा। उसको निकाल दीजिए, उसको वही से आएगा। रुकिए, वेट कीजिए।
यानी सबसे बढ़िया अगर गया है तो एक्यूरेसी में अभी एक लड़की का गया है 100% एक्यूरेसी। क्या नाम है? निशु परमात्मा। क्या नाम है? आत्मा। अच्छा निशु नाम है, चलो प्रियात्मा, कोई दिक्कत नहीं। कनेक्ट करिए, देखिए कहाँ से आ रहा है, कनेक्ट करिए। यानी इनका जो है कि एक्यूरेसी गया है 73% और वर्ड पर मिनट इन्होंने टाइप किया है 38 और इन्होंने 86% इनका एक्यूरेसी है इनका और 32 WPM है यानी वर्ड पर मिनट इनका है और इनका 90% एक्यूरेसी। क्या बात है, 2 दिन आ रहे हैं। 36 यानी 1 मिनट में 36 वर्ड आप टाइप किए हैं और यहाँ पे आपका है 95, आपका भी बहुत अच्छा जा रहा है। 41 WPM है। सेकेंड नंबर पे इनका आ रहा है 95% एक्यूरेसी और 41। उसके बाद यहाँ पे आ रहा है आपका 77 आपका एक्यूरेसी है। यहाँ पे देख रहा है, देख रहे हैं एक्यूरेसी और 14 वर्ड पर मिनट आपने टाइप किया है। यहाँ पे 90% एक्यूरेसी। क्यों आपका गलत गया, कम गया था। नेक्स्ट यहाँ पे देखते हैं 89% एक्यूरेसी, 43 WPM है यानी वर्ड पर मिनट आपने टाइप कर रखा है। 92% यानी आपने कहा, यानी सेकेंड नंबर पे वो लड़का है, क्या नाम है आपका? 95% एक्यूरेसी, नाम बताओ। अवनीश, ठीक है सर। सेकंड में 37 वर्ड पर मिनट आपने टाइप किया है। सर खाना और खाने नहीं आए। आपका 3 लोग यहाँ पे खड़े हो जाओगे। निशु आ जाओ इधर आ जाओ। यहाँ पे जो विनर है आज के डेट में, आ जाओ बाबू, यहाँ पे आप आ जाओ। हम भी सर। हाँ यहाँ पे तीनों लोग खड़े हो जाओ। हाँ तीनों लोग यहाँ पे खड़े हो जाओ आप। यहाँ पे जो है कि 3 लोग जो है कि 100% एक्यूरेसी इन लोगों का आया है। एक्यूरेसी मायने रखता है टाइपिंग में। ये 3 लोग, एक निशु है और एक अवनीश और एक है मिथिलेश उर्फ भोला बाबू। तो इन लोगों को और आशीर्वाद आप लोग दे, कमेंट करें कि इन लोगों का रिजल्ट अच्छा गया है कि नहीं गया है। धन्यवाद बोल के आप। ओके ठीक है, चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट।